अनस खान उठ गया जनाब, सुबह के 7 बजे हैं। देखें सुबह के 7 बजे अनस खान उठ जाता है। पहले तो इसको ये देखें कि मच्छर ने काटा है, ये देखें यहाँ पर, यहाँ हेडी पर भी काटा है। दिखाओ हेडी, सीधी सीधी करके देखो, वो वाला हेडी है बाबा, देखो। हाँ ये हेडी है। मच्छर दिखाओ, इधर फेस पे दिखाओ, ये देखो ये मच्छर ने काटा है। अच्छा जनाब चल रहे हैं बहर, डॉगी को दिखाते हैं आपको। उसने 8 बच्चे दिए हुए थे। हमने उनकी कोठी बनाई थी क्योंकि रात बारिश आ गई थी फिर से, तो उधर झाड़ियों में उनके ऊपर फिर बारिश आ जाती है। हमने इनकी इधर कोठी बनाई है, उस दिन भी मैंने आपको दिखाई थी। आज ये आपको फिर दिखाते हैं इनकी कोठी। ये देखें हम बहर आ गए, ये देखें ये हैं डॉगी के बच्चे 1 2 3 4। ये हमने इनकी कोठी बनाई है, ये देखें, ताकि इनको सर्दी ना लगे, बारिश ना लगे। ये देखिए ये बिल्कुल एक दूसरे के साथ चिमटे हुए हैं। अलीज़े अभी उठेगी, अभी चलेंगे अलीज़े को स्कूल छोड़ने। अनस खान भी आज उठा हुआ है, अनस खान भी छोड़ने चलेगा। बाबा आप भी छोड़ने चलोगे? अलीज़े को स्कूल छोड़ने चलेंगे और बस फिर रूटीन के जो काम है वो करेंगे। फिर उसको आजकल छुट्टी जल्दी हो रही है क्योंकि माह रमज़ान है। 12:10 पर एटलीस्ट छुट्टी हो जाती है उसे, फिर मैं वापस ले आता हूँ उसे। फिर उसके बाद आज का डेली रूटीन का व्लॉग बनाएंगे। आप हमारे साथ रहिए। छक्का, यस, हेलो करो। हाँ जी अलीज़े आ गई है। अब हम चल रहे हैं स्कूल। अनस खान आ जाओ, चलना है? चलो जी चल रहे हैं जना। बाय बाय करो जी, बाय बाय करो, हेलो करो, इधर भी हेलो करो, इधर हेलो करो। अनस खान किधर है? हेलो करो अनस खान। हाँ अनस खान भी हेलो कर रहा है। आज बहुत ही सर्दी हो चुकी है, गर्मियों में एक बार फिर सर्दी आ गई है। अनस खान तो मेरे साथ सुबह का उठा हुआ है, लेकिन अलीज़े को अभी हम स्कूल छोड़ने आए हैं। और ये अलीज़े का स्कूल आ गया जनाब, हम अलीज़े को स्कूल छोड़ने आ गए। ये देखें, चलें जी उतरे। बाबा आपने भी जाना है? आपने भी जाना है? कैसे जाते हो? अभी तो अलीज़े का स्कूल एडमिशन है, आपका एडमिशन तो नहीं हुआ, आप तो छोटे हो। आप जाते हो? नहीं आप नहीं जाना, अलीज़े जाएगी। पानी हो? आप पानी पीते हो? अरे बाबा पानी पीने दो, ये है अलीज़े का, लेकिन आप पी लो, ठीक है? ये लो पी लो, पी लो पी लो पी लो। है बाबा? जल्दी से पी लो, टाइम हो गया स्कूल का उसका। पी लिया? चलो बाबा ये लो। वहाँ से हेलो करना है आपने, जाओ वहाँ से हेलो करना है, वहाँ से जाओ। अलीज़े हेलो कर दो, हेलो, ओके, गुड मॉर्निंग। अलीज़े गई है बाबा, अलीज़े स्कूल गई है। ब्रेड और चाय वाले रस लेने थे अब्बू के लिए, वो अभी लेते हैं। इधर एक बेकरी आ गई है, देखते हैं यहाँ पर अभी सामान मिलता है, अभी नहीं मिलता। अनस खान आ जाओ, चलो डब्बा रोटी और पापे ले यहाँ से। भैया मिल्क की डब्बा रोटी है, छोटी मिल्क की डब्बा रोटी और वो कट्टे हुए पापे दे दें। यार ये रस तो दे देना। आपने कुछ लेना है? क्या लेना है भैया? ये रस कैसे है? रस 900 रुपये के जी है सर। 200 रुपये के दे दो। अलीज़े की छुट्टी का टाइम हो गया, एटलीस्ट हम उसको लेने आए हुए हैं। तो अभी अलीज़े हमारा वेट कर रही है, अनस खान भी मेरे साथ है। अलीज़े को लेते हैं और फिर घर चलते हैं। क्या बात है, आ गई हो? किसी तो हेलो करो। अलीज़े स्कूल से आ गई है जनाब, अभी हम चलते हैं घर की तरफ। बाबा हमारा वेट कर रही थी, हम लेट हो गए। है जी, वो करने वाले बाबा है, वो करने वाले पापा थे। चलो मुझे देखो, मुझे देखो, दिखाओ, आजा भाई।
चले जी चलते हैं जनाब। अलीज़े आ गई स्कूल से खैर से, छुट्टी हो गई। गरम है बाबा, पीछे भी करा पीछे बैठो, उधर बैठो। नहीं आ चलो जी। हेलो, हम जा रहे हैं, छुट्टी हो गई है, अभी हम घर की तरफ जा रहे हैं। चलिए मैं खान हेलो कर देता, हेलो करो भाई। अलीज़े को फूक करने वाला गुब्बारा लेके देना है, देखते हैं यहाँ पर है मेरे ख्याल से। हाँ जी बाबा है इधर, चलो देखिए कौन सा कलर ले। आजा बाबा इधर, मुझे देखो। ये रोज गंदा हो रहा है, मुझे धोखा चाहिए। दिखाओ, ये उठता ही नहीं हो रहा। एक मिनट आ जा। एटलीस्ट हमें वो बैलून वाले गुब्बारे मिल गए, फूक करने वाले गुब्बारे। हम देखते हैं यहाँ पर। जी बाबा, मुझे ना पिंक कलर चाहिए, वाला पिंक। बाबा ये वाला ठीक है। हाँ ये वाला ठीक है, ये वाला ठीक है, ये ठीक तो है। चले चलो बस। जी बाबा, क्या हो? निकालो एक जूस, ये वाला, ये लो। नो ये भी, ये लो। वो सही नहीं है, ये लो जूस लो बाबा। हाँ ये लो, चलो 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 जूस लो। चलो भी मैं जा रहा हूँ। सामान हमने ले लिया, आखिरकार हमें सामान मिल गया। हाँ जी माशाल्लाह, मुबारकबाद। ये लो, चलो आ जाओ, चले हम पानी के अंदर है। अलीज़े को स्कूल से उठा के आए हैं वापस। हाँ चेयर भी पानी में। अलीज़े को स्कूल से उठा के आए हैं तो अलीज़े कहती है कि मुझे ना इस पार्क में ज़रा घूमना है, तो अभी इसको इस पार्क में घुमा रहा हूँ मैं। इसने शॉपिंग भी किया है थोड़ी बहुत रास्ते में, और फू वाला बबल भी लिया है। आ जाओ बाबा चलो। बारिश की वजह से सारे ग्राउंड में पानी है। घर जाने का नाम ही नहीं ले रहे बच्चे, स्कूल से वापस आए हैं जब से। चले मैं ट्राई करता हूँ बाबा, चलो चले बाबा आ जाओ। जी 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 आपके लिए एक सरप्राइज, आप बाहर चले मेरा। चलें वीवर्स, आपके लिए एक सरप्राइज़ है। अलीज़े हमको बाहर लेके जा रही है, चले देखते हैं कि क्या सरप्राइज़ है। हैं आओ। आ जाए। अभी अलीज़े स्कूल से वापस आई है और आप लोगों को एक सरप्राइज़ दे रही है, वो हमें बाहर लेके जा रही है। चलें बाहर आ गए हैं जनाब घर से। क्या सरप्राइज़ है बताओ अलीज़े? देखो एक बच्चा डॉगी का बाहर पड़ा है, कितना कुत्ता देखो। क्या सरप्राइज़ दिया है अलीज़े आपने? अरे वो इसको अंदर डाल दो बाबा। क्या सरप्राइज़ दिया है अलीज़े आपने? इसको दे दो। दो, पता चलता है अभी। बाबा जी नहीं खाएगा। अब आ जाओ, अब आ जाओ। वीवर सरप्राइज तो वैसे है। डॉगी के बच्चे ने बच्चा नहीं दिया, वो बड़ा हो गया है। हाँ डॉगी का बच्चा बड़ा हो गया। उसको सर्दी लग रही है। कैसे, आपको कैसे पता चला बाबा? ऐसा कर रहा था। हैं? ऐसा कर रहा। ओ डॉगी ऐसे से कर रहा था, इसको इसलिए सर्दी लग रही है। ये देखो, ये देखो। बाबा ये जब नींद करते हैं ना फिर ऐसे होता है, ऐसे हिलते रहते हैं। ये हवा चल रही है ना तेज। वो नींद करता है ना डॉगी, तो वो ऐसे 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 हिलता रहता है। तो अलीज़ा कहती है कि वो इसको सर्दी लग रही है। देखो देखो। क्यूट सा है बाबा। टॉमी एक नाम मिंकी है, एक नाम पिंकी है, एक नाम डूंगी है। व्यूअर्स आप सुन रहे हैं ना, ये नाम अच्छे लगे। ये जो डॉगी की ये 8 बच्चे हैं ना, इनके अलीज़ा नाम रख रही है। और नाम आप भी बताएं कमेंट्स में कि इनके क्या नाम रखें, और अलीज़ा भी रख रही है। एक नाम टिंकी, एक नाम पिंकी, एक नाम टूंगी। और बाकी बाबा बाकी का हाँ अंदोलों का हाँ इंकी पिंकी पंकी पिंक। ये क्या नाम हुए? सही सी नाम बताओ, सही सी नाम बताओ, सारों के सही सी नाम बताओ। टूंगी का नाम कौन कौन सा? इंकी पंकी। इंकी, पौंकी, टिंकी, चिंकी, हाँ 4 ये हो गया। और डोंगी, टूंगी का
गाऊंगी, चाहूंगी, माऊंगी, जी साऊंगी, चाहूंगी, हैं? चांगी चांगी। अच्छा, व्यूवर्स बताएंगे। व्यूवर्स आप कमेंट्स में लाजमी बताइएगा कि इनके नाम क्या रखें। इनकी माँ का नाम तो हमने तो ओरियो रखा हुआ है शुरू से, जैसे क्योंकि इनकी माँ भी इतनी ही थी जितने ये बच्चा पड़ा है ना, ये वाला। नहीं हाँ, पहले हाँ। ये इसकी बड़ा माँ था, भी इतनी इसकी थी, माँ वो भी बना इसी था। गली में बड़ी हुई है। हाँ जी। अब ये पहले ये छोटा, ये पहले ये बड़ा था, इसकी माँ बना था, इसकी बहन बेटी छोटी थी, है ना? हाँ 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 हाँ। लेकिन फिर भी बाबा व्यूवर्स के पूछते हैं, वो कमेंट्स में बताएंगे कि इनका क्या नाम रखें। व्यूवर्स आप हमें कमेंट्स में बताना इन 8 के हम क्या नाम रखें। फिर से बनाना पड़ेगा घर। बाबा देखो सारे बच्चे फीडिंग कर रहे हैं। नहीं बाबा, सारा घर टूट गया है। बाबा आप उस तरफ जा। ओरियो के सारे बच्चे फीडिंग कर रहे हैं जनाब, ये देखे सारे लगे हुए हैं। तब ये क्या कर रही हो आप इसको? ऐसे ऐसे कर रही हूँ कि उसके बाद अच्छे लगेंगे ना फिर। हमें भी ये ले आती। हेलो करो। हेलो। कौन सी चीज़ ली है दिखाओ। ये देखें इसने शॉपिंग की है अपनी। कल मैं गंदम दे आया था पिसाई के लिए, तो आज मैं आटा उठा आया हूँ। तो अभी चलते हैं घर। हाँ जी, नेबुलाइज करो। ये अनस खान को नेबुलाइज कर रहे हैं, अबीरा को भी नेबुलाइज कर रहे हैं, क्योंकि इनको खांसी थी, बहुत शदीद खांसी थी। तो कल भी इसको नेबुलाइज किया था, कुछ फ़र्क पड़ गया था। अभी इसको नेबुलाइज कर रहे हैं और अबीरा को भी नेबुलाइज कर रहे हैं। हो गया। हेलो करो। हेलो। हाँ जी चलाओ, अबीरा की बारी है। टिश्यू से साफ कर लूँ पहले मैं। चलो बाबा चलाओ। चलो जी। काफ़ी शरीर खांसी है, क्योंकि मौसम तब्दील है ना, बारिशें हो रही हैं, फिर गर्मी होती है, फिर सर्दी हो जाती है, तो इस वजह से फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम सब चल रहा है। मेरा अपना भी गला कब से ख़राब है, कब नज़ला हो रहा है, कभी अभी तक गला मेरा भी ठीक नहीं होगा। मुझे भी इसी तरह से मतलब साउंड जो निकलता है ना, मेरी आवाज़ निकलती है, तो वो इसी तरह है कि बस इधर सारे मुझे भी गले हैं। चलो भाई दे दे दे, भैया की बारी, दे दो, भैया की बारी है। अबीरा देती नहीं है। अबीरा दे दो बाबा, दे दो बाबा। चलो भाई चलो। अच्छा आपको देता हूँ, चलो जल्दी चलो। तो गाइस आज के व्लॉग का मैं एंड करता हूँ यहाँ पर। अलीज़ा सो गई है, अनस खान भी सो गया है। तो अफ्तारी का व्लॉग मैं इसलिए नहीं बना सका, कुछ मेडिसिन वगैरह लेनी थी बाज़ार में, तो मैं वहाँ फंस गया था, रश बहुत ज़्यादा था, रोज़ा रास्ते में ही खुल गया था। तो जैसे ही घर पहुँचा फिर वैसे मैंने जल्दी से रोज़ा खोल लिया, इसलिए उसका मैं व्लॉग नहीं बना सका। तो गाइस पहले तो जो ओरियो ने बच्चे दिए थे वो हमारे घर के साथ जो झोंपड़ी थी तो वहाँ पर उसने दिए हुए थे, लेकिन जब से हमने इनकी यहाँ पे कोठी बनाई है, छोटी सी झोंपड़ी घर गली में दरवाजे के आगे, तो उन बच्चों को फिर यहाँ शिफ्ट कर दिया है। आज सारा दिन अलीज़ा उनके साथ खेली है। तो काइंडली आप कमेंट्स में उनके नाम लाजमी बताइएगा, वो 8 के 8 बच्चे जितने भी हैं, तो फिर उसी नाम से मैं, ये आपसे प्रॉमिस हो गया, उनके वही नाम रखूँगा। और ये बताएं कि आज का व्लॉग आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो उसको लाइक कर दें और कमेंट्स में ज़रूर करें, तो और शेयर बहुत लाजमी करें। आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं, जितने भी जानने वाले हैं, आप उन तमाम को ये हमारा व्लॉग शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे सब्सक्राइबर बन सकें। और बेल आइकन को भी दबा दें, क्योंकि हमारा हर नया आने वाला व्लॉग ताकि आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया। थैंक्स फॉर वाचिंग। बाय।